अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं मोहम्मद यूसुफ और आप देख रहे हैं माय यूट्यूब चैनल टेक्निकल यूसुफ गिलानी। तो दोस्तों, एक दोस्त ने मैसेज किया हुआ था कि उसने कहा है कि वीडियो के एंड में जो फ़नी साउंड है वो कैसे लगाया जाता है और किस तरह उसे ऐड किया जाता है। तो आज की वीडियो इसी के ऊपर मैंने कहा बना देते हैं जी। तो दोस्तों, इससे पहले आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन प्रेस करें ताकि इस तरह की हर आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो दोस्तों, आपने जो है ना सबसे पहले आप कैन मास्टर जो है ना वो प्ले स्टोर से इजीली आपको मिल जाएगा, उसे डाउनलोड कर लेना है। ठीक है, इसे जो है ना आपने ओपन कर लेना है। ठीक है, और यहाँ पर न्यू क्रिएट, ठीक है, इसके ऊपर। और जो भी ये तो अगर यूट्यूब के लिए इस्तेमाल करना है तो ये यूज़ करें, अदरवाइज़ अगर आपने HD यूज़ करना है तो कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैं ये यूज़ करके नेक्स्ट कर दिया। ठीक है, अब जो है ना मैं यहाँ पर कोई सी वीडियो जो है ना उसे सेलेक्ट करता हूँ। ठीक है, वीडियो सेलेक्ट करने के बाद मैं आपको जी अभी ऐड कर देता हूँ कौन सी वीडियोस, जैसे कि ये आ गई। ठीक है, इसको जो है ना मैं अब इसके एंड पर आपको जहाँ पर फ़नी साउंड लगाना चाहिए तो मैं आपको लगा देता। आपकी कोई फ़नी वीडियो होगी तो आप जो है ना उसके एंड पर किस तरह लगाएंगे। ठीक है, अब जो है ना अब हम सिंपली ऑडियो में जाएंगे यहाँ पर। ठीक है, और यहाँ पर साउंड के ऊपर क्लिक किया। साउंड पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर मेरा फ़नी साउंड है। और अब आप ये सोच रहे हैं कि फ़नी साउंड कहाँ से आएगा। आपने जाना है सीधा प्ले क्रोम ब्राउज़र में, वहाँ पर आपने लिखना है नो कॉपीराइट फ़नी साउंड, तो वो आपको वहाँ पर मिल जाएंगे और आपने जो है ना वहाँ पर डाउनलोड करके और उसे ऑडियो में कन्वर्ट कर देना है। ठीक है, अब मैं चेक करता हूँ, ये देखिए फ़नी साउंड है मेरा और इसे मैं अब सेलेक्ट करूँगा। ठीक है, अब जो है ना यहाँ पर ये सेलेक्ट हो गया, जहाँ पर हमारा फ़नी सीन होगा और वो यहाँ पर जो है ना हमारा साउंड काम करेगा। ठीक है, तो मैं आपको दिखाता हूँ, ये जी हो गया। अब मैं इसे ओके कर दिया, ये देखिए। ठीक है जी, इस तरह जो है ना आप ऐड कर सकते हैं। अगर आपको कहीं पर अंदर से छोटे छोटे क्लिप पर जो है ना फ़नी जो है ना आपने ऐड करनी है तो उसको छोटा सा यानी कि यहाँ कैन मास्टर में कट करके और यहाँ पर छोटे छोटे क्लिप जो है ना आप ऐड कर सकते हैं। ठीक है, अगर आपने इसे स्लो मोशन में लाना है तो वो किस तरह लाएंगे। अगर कोई वीडियो होती है, यहाँ पर ये आपको वॉच का नज़र आ रहा होगा ऑप्शन, इसके ऊपर क्लिक करना है। ठीक है, और यहाँ पर अगर आप तेज़ करना चाहते हैं तो वो तेज़ हो जाएगी। अगर आपने इसे जो है ना बिल्कुल स्लो मोशन में लाना है तो ये आप स्लो मोशन में ला सकते हैं। यहाँ पर ही बिल्कुल नॉर्मल है, ओके कर दिया। और अब जो है ना ये बिल्कुल स्लो मोशन में आ चुकी है। ठीक है, बिल्कुल स्लो मोशन में। तो अब जो है ना ये ख़त्म हो गई। ठीक है, इस तरह ने जो है ना आप स्लो मोशन में भी ऐड कर सकते हैं यहाँ पर। ठीक है, तो इस तरह जो है ना आपका फ़नी ये वो साउंड इस्तेमाल होता है, यूज़ ऐड होता है। और दूसरा यहाँ पर आपका इस तरह स्लो मोशन ऐड होता है। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आज की ये वीडियो आपको बहुत पसंद आएगी और वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।